ये एनालॉजी का क्वेश्चन है। देखिए एसएससी 2014 में पूछा गया, भेड़ के मांस को, दोस्तों भेड़ के मांस को मटन, क्या है, मटन कहते हैं, तो हिरण के मांस को क्या कहेंगे? हिरण के मांस को कहेंगे बेनिजन। क्या कहेंगे? बेनिजन। ऑप्शन नंबर ए राइट आंसर है इस क्वेश्चन का।